मेरा नाम है हिमांशु सिंह और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल टेक गुरु में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं कंप्यूटर से जुड़ी हुई एक समस्या का उपाय। दोस्तों इसमें जब भी आप अपने कंप्यूटर को ओपन करते हो और कीबोर्ड से कुछ भी टाइप करना चालू करते हो तो वहां पर एक कैरेक्टर या फिर एक अल्फाबेट कंटिन्यूएशन में बार बार टाइप होता है। तो ऐसे में आपको बहुत इरिटेशन होती है और अब आपका कंप्यूटर किसी काम का नहीं रह जाता आपके लिए। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, तो इस वीडियो में है इस समस्या का उपाय। दोस्तों चलिए देखते हैं इस वीडियो को और समझते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इस तरह के वीडियोस आपसे मिस ना हो पाए। चलिए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, फाइनली हो आप हमारी कंप्यूटर की स्क्रीन पे और अब हम जानने वाले हैं कि किस तरह से हम इस प्रॉब्लम का सलूशन निकाल पाएंगे। इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए सबसे पहले जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में। वहां पर आपको 2 लिंक मिलेंगे, मैं बताता हूं। या फिर आप अपने डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप के ब्राउजर को ओपन करिए और उसके बाद डाउनलोड कीजिए कीबोर्ड टेस्ट और शार्प कीज। इन दोनों को डाउनलोड करने के बाद इन्हें इंस्टॉल कर लीजिए अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में। दोनों के ही लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिल जाएंगे, वहां से जाकर आप इन्हें डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद डाउनलोड करके इंस्टॉल करने के बाद आपको सबसे पहले कीबोर्ड टेस्ट को ओपन करना है। तो चलिए कीबोर्ड टेस्ट को हम ओपन करते हैं। तो हमारा कीबोर्ड टेस्ट सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है। पहली बार ओपन करने पे आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस दिखाई पड़ेगा। अब इस कीबोर्ड टेस्ट को हमें परचेज नहीं करना है। अगर फ्यूचर में या फिर आपने पहले कभी इसे परचेज किया होगा तो यूज़र और की आपके पास होगा, उसे डालकर आप इसे ओपन कर सकते हो। अदरवाइज फ्री में यूज़ करने के लिए हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देखिए आपकी स्क्रीन पर आपको इस सॉफ्टवेयर के अंदर यहाँ पर एक कीबोर्ड दिख रहा होगा। जनरली कीबोर्ड टेस्ट का यूज किया जाता है कीबोर्ड में प्रॉब्लम को ढूंढने के लिए। बेसिकली आपको सबसे पहले कीबोर्ड टेस्ट को ओपन करना होगा। आप क्या कीजिए, आप सभी कीज को बारी बारी यहां पर जो है प्रेस कीजिए। जब आप प्रेस करेंगे तो यहां पर आपको सारी कीज देखिए, ये यहां पर इनका जो कलर है वो हरा है, ठीक है। लेकिन अगर किसी की का कलर मान लीजिए लाल हो जाता है तो इसका मतलब है वो की वर्क नहीं कर रही है। तब आप उस की को जो है नोट कर लीजिए और उसके बाद आपको उसे डिसेबल करना होगा। चलिए मैं बताता हूं कैसे। मान लीजिए मेरे फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पे W की परेशान कर रही है ये वाली, तो यहाँ पर ये जो की है वो रेड हो जाएगी। अगर आपके सिस्टम में कोई की गड़बड़ है तो वो की रेड हो जाएगी कीबोर्ड टेस्ट में। तो आपको बारी बारी से सभी की चेक करनी है। जो भी की नहीं वर्क कर रही है उसको कहीं पे लिख लीजिए और उसके बाद आपको सिंपली ओपन करना है शार्प कीज सॉफ्टवेयर। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई पड़ेगा। अब यहां पर आपको उस की को ही एंटर करना होगा। बस आपको यहां पे इस ऐड ऑप्शन पे क्लिक करना है। मेरे केस में दोस्तों ये W देखिए यहां पर आपको सारी कीज मिल जाएंगी दोस्तों, ठीक है, सारी कीज मिल जाएंगी। यहां पर भी आपको सारी कीज मिल जाएंगी। अब यहां पे जो भी की आपको परेशान कर रही है, मान लीजिए आपको W परेशान कर रही है, ठीक है, तो हम यहां पे W को सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद ओके कर देंगे और देन राइट टू रजिस्ट्री, ये करना जरूरी है। तो राइट टू रजिस्ट्री कर लीजिए। यहाँ पर बोलेगा की मैपिंग हैव बीन सक्सेसफुली स्टोर्ड टू द रजिस्ट्री, प्लीज लॉग आउट और रिबूट फॉर दीज चेंजेस टू टेक इफेक्ट। तो इफेक्ट लेने के लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले तो इसे ओके करना है। ओके करने के बाद गाइस अब ये की जो पर्टिकुलर की आपको परेशान कर रही है टाइपिंग के वक्त, वो आपको परेशान नहीं करेगी क्योंकि ये डिसेबल हो जाएगी, राइट। तो अगर ये चीज आप देखना चाहते हो तो इसके लिए आपको बेसिकली अपने कंप्यूटर को शट डाउन करना होगा।
उसके बाद फिर से आप उसे पावर ऑन करिए और इस बार टाइपिंग शुरू कीजिए। तो बेसिकली आप जो प्रॉब्लम फेस कर रहे होगे वो नहीं करोगे फ्यूचर में। इसके अलावा दोस्तों मुझे आशा है कि मेरे इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ में अगर आप चैनल पे नए हैं तो कृपया करके हमारे चैनल के आइकन को क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो ट्विटर, फेसबुक पर आप फॉलो कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिल जाएगा। धन्यवाद।